और आप सभी से भी मैं विनती करूंगा कि आप सब जुड़े और उनकी लॉन्चिंग पर मैं सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं देना चाहूँगा। डॉक्टर नेचर टीपी तिवारी जी और उनकी पूरी टीम को बहुत बहुत शुभकामनाएं। डॉक्टर नेचर देश विदेश में हमारा हिंदुस्तान का नाम रोशन करे, मैं ये शुभकामना देना चाहूँगा। थैंक यू सो मच। अभी तो खुशी है, डॉक्टर नेचर वेलनेस के ये ब्रांड एम्बेसडर बन गए हैं। मेरी तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएं। दोस्तों, मैं मुंबई से आपका अजीज जूनियर महमूद आपको ज्वाइन कर रहा हूँ। माफ़ी चाहता हूँ, मैं चाहता था कि मैं आपके साथ रहूँ, पर कुछ वजह से मैं वहाँ पहुँच नहीं पाया हूँ। और जितने लोगों ने अचीव की है, कामयाबी हासिल की है, उन सबको दिली मुबारकबाद दे रहा हूँ मैं। तिवारी साहब को खास करके, जिन्होंने इतना दिल बड़ा रखा है और पूरी मेहनत में जद्दोजहद में लगे हुए हैं। पूरी टीम उनकी इस काम में है और आप लोग का सबका सहयोग ऐसा है। और जिन जिन लोगों को कामयाबी मिली है और जिन जिन को इनामात दिए जाएंगे, उन सबको मेरी तरफ से दिली मुबारकबाद। बहुत जल्द मैं आपकी सेवा में हाजिर होऊंगा। अगली बार मैं आपके साथ मिलकर खाना खाऊंगा, बातें करेंगे, मज़ा करेंगे। तब तक के लिए ऑल द वेरी बेस्ट। डॉक्टर नेचर वेलनेस को और बढ़ाएं आगे। आपकी मेहनत दिख रही है, उस मेहनत का सिला आपको ज़रूर मिलेगा। थैंक यू सो वेरी मच, ऑल द बेस्ट। पर आयुर्वेदा जो कि हमारी जड़ों से जुड़ा हुआ है, हम कभी ना कभी वो भूल जाते हैं। तो जब से मैंने डॉक्टर नेचर वेलनेस ज्वाइन किया, आई कुड सी कि आयुर्वेदा की जो अवेयरनेस है, जिस तरीके से ये काम कर रहे हैं, वो बहुत ज़्यादा कमेंडेबल है और इससे बहुत फ़ायदे हुए हैं। जैसे इनकी जो हल्दी है, जो स्पेशल हल्दी, वो मैंने ट्राई की है और मुझे ऐसा महसूस होता है कि मैं काफ़ी पहले से काफ़ी प्रोएक्टिव हो गई हूँ। और जैसे एलोवेरा का जो जूस है, सो आई कुड फील दैट आई फील मोर लाइवली, एक्टिव हूँ और थकान नहीं होती है और बहुत सारे फ़ायदे। और सबसे बड़ा फ़ायदा है कि आप अपने जड़ों से जुड़े रहते हैं। Hi, my name is Zahid Ali Khan and currently I am based in Kuala Lumpur working with software industry. But at the same time, being involved with being very hectic and busy life, didn't get enough time to go for a certain level of exercise, and that has resulted in a very bad arthritis in me. And especially in early morning when I wake up, I can't even, like, my hand used to be like this. I cannot move my hand like this more than this one. I cannot move my leg. I used to sit on the sofa and I was too scared to get up from the sofa because it feels I used to have a tremendous pain as well. At the same time, when I'm sitting in an executive chair in my office, and sometimes I had to walk in for some of the board meetings and all those things, I need to, it was really a bit pressure kind of thing for me, because getting up from the chair and just walking around was a bit difficult task for me as well. Until one of a very close friend of mine from India, Mr. Raj Shekhar. Thank you, Raj, for helping me on this one. He recommended me certain level of Ayurvedic medicine. At the same time, also he guarantees there is no such side effect for this particular medicine. And I would like to really thank him, because this is the medicine he gave me, and he sent it by post from India, and it really helped me a lot. It helped me a lot. डॉक्टर नेचर ज्वाइन करके मुझे क्या बेनिफिट हुआ, अगर इस सवाल का जवाब देने लगूं तो मुझे बहुत समय लग जाएगा। पर लगभग एक दो जो सबसे ज़्यादा बेनिफिट जो मुझे लगा वो है कि मेरा स्वास्थ्य सुधरा, और ऐसे जो मेरे जैसे लोग जो किसी न किसी व्याधि से पीड़ित थे और वो निकल नहीं पा रहे थे, उनको मैंने इस प्रोडक्ट के बारे में बताया, कंपनी के बारे में बताया, और कई लोगों का शुगर ठीक हुआ। मेरे जैसे जो रूमेटॉइड अर्थराइटिस में थे, उनके दर्द कम हुए। तो मुझे सबसे ज़्यादा बेनिफिट हेल्थ और वेल्थ दोनों का हुआ। Wonderful that you people have come today and God has helped you. Nobody else. I am a teacher, so that is why I think he's happy and straight away. No teacher will think anything wrong. Every teacher will think right. Yes. And I say the truth. I never like to say lies. Nobody is admired to such lies. And you people have come in a wonderful manner, given us all medicine. We'll keep doing this. In the rest of the life, we'll taking care of all of you.